बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे, मज़े में होंगे। ये परदेश की ज़िंदगी, बर्फ़ आप लोग देख सकते हैं, स्नोफॉल। गाड़ी स्टार्ट करना है क्योंकि गाड़ी बहुत ठंडा होता है, तो थोड़ा पहले साफ़ करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी तो ये बर्फ़ का शुरुआत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसके बाद वाइपर नीचे करेंगे। सुब्हानल्लज़ी सहरना हज़ा मा कुन्ना लहु मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुक़रिबून। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। सो दोस्तों, बर्फ़ शुरू है, बहुत सोना सोना बर्फ़ है, सोना। और गाड़ी माशाल्लाह गर्म हो चुका है। बर्फ़ में काम करने का अलग मज़ा होता है, लेकिन खैर अभी तो बर्फ़बारी शुरू है, और जब बर्फ़बारी शुरू होता है ना तो इतना ठंड नहीं लगता है, लेकिन जब बर्फ़ रुक जाता है उसके बाद जब हवा चलती है ना तो उस वक़्त बहुत ठंड लगता है। और अभी इस ये बर्फ़ इतना डेंजर नहीं है क्योंकि अभी शुरू है ना, रोड पर चपकता नहीं है अभी तक। और फिर कल सुबह फिर डेंजर होता है ना, रोड शीशे की तरह होता है, तो फिर गाड़ी स्लिप होता है। और माशाल्लाह यहाँ से बहुत प्यारा नज़ारा मिलता है देखने के लिए। और ब्रिज पर जो है ना, बहुत आराम से गाड़ी चलाना है, ब्रेक नहीं मारना है क्योंकि गाड़ी स्लिप हो जाता है। यहाँ पर आराम से गाड़ी चलाना है, बस सिर्फ स्टीयरिंग जो है ना वो उसको संभालना है, बाकी गाड़ी चलता है। अगर ब्रेक मार दिया तो गाड़ी स्लिप हो जाता है क्योंकि ब्रिज के ऊपर जो है ना बर्फ़ जम जाता है, और फिर वो उस पर गाड़ी जो है ना स्लिप हो जाता है। तो ये आप लोगों को शायद मालूम होगा। अभी ये भी छोटा सा ब्रिज है, लेकिन यहाँ पर गाड़ी आराम से चलाना है। ब्रिज पहुँचने से पहले आपने गाड़ी को कंट्रोल करना है, आराम से जाना है, और फिर बाकी रोड जो सही है, रोड पे तो गाड़ी चलता है। अगर आपका टायर स्नो टायर है तो फिर सही है, कोई मसला नहीं है, तो फिर आप आराम से गाड़ी चला सकते हैं। और मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा व्हाट्सएप पर अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ। शुक्रिया। अभी तो ये दिसंबर का महीना है, तो इस महीने में भी बर्फ़ है, लेकिन अगले महीने फिर थोड़ा ज़्यादा होगा। दूसरा दिन है और आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा बर्फ़ है। रोड बिल्कुल शीशे की तरह हो चुका है, तो बहुत एहतियात करना है, गाड़ी को आराम से चलाना है। ये दूसरा दिन है मैं जो वीडियो बना रहा हूँ, और बहुत मुश्किल
मुश्किल से इस रोड से मैं निकल गया था एक दूसरे जगह पर। उधर कुछ काम ख़त्म करने के बाद इस रोड पर मैं जा रहा हूँ। तो बहुत ख़तरनाक रास्ता था ये और बहुत ज़्यादा बर्फ़ था। तो देखते हैं कि अगले दिन कितना बर्फ़ होता है। आज तो बहुत ज़्यादा बर्फ़ हुआ था, बल्कि सुबह भी हुआ। अभी तकरीबन 1 घंटा पहले बर्फ़ रुक गया है और रात को पूरे रात भी बर्फ़ था। तो बहुत इंजॉय भी किया, लेकिन काम करना बहुत मुश्किल है। उन लोगों को पता चलते है जो बर्फ़ में काम करते हैं। और बर्फ़ का तूफ़ान भी आ रहा है बहुत ज़ोर से। ओए होई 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 होई, ओहो हो, सो कूल। तो यह तीसरा दिन है और अपने साथ पानी ले आया। अब यहाँ से निकलते हैं घर के तरफ, क्योंकि शाम होने वाला है। पहले गाड़ी स्टार्ट करेंगे और उसके बाद मैंने पानी ले आए है। गाड़ी के ऊपर थोड़ा पानी डालना है। आप लोगों ने शायद ज़्यादातर वीडियो में देखा होगा कि गाड़ी पर डालते शीशे के ऊपर तो शीशा टूट जाता है। तो ऐसे नहीं होता है, लेकिन फिर भी मैंने थोड़ा नॉर्मल पानी लिया है, ना ज़्यादा गर्म है और ना ज़्यादा ठंडा है। तो अभी मैं थोड़ा शीशे को साफ़ करता हूँ, क्योंकि फिर वाइपर मैंने बहुत सख्त हो रहा है। तो यहाँ से फिर जल्दी निकलना है, क्योंकि शाम होने वाला है। ऐसा ना हो कि मैं रास्ते में फंस जाऊँ बर्फ़ में। तो गाड़ी साफ़ करते हैं और फिर यहाँ से निकलते हैं। तो व्यूअर, बर्फ़ का तूफ़ान है, बर्फ़ का बहुत अच्छा भी लग रहा है। तो बर्फ़ का बहुत ज़्यादा तूफ़ान है और रोड भी नज़र नहीं आते। रोड में जो लाइन होते हैं वो लाइन बिल्कुल नज़र नहीं आता है। तो मैं वीडियो को यहाँ पर स्टॉप करता हूँ, क्योंकि मोबाइल तक हाथ नहीं पहुँचता है फिर। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अगले वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। ढेर सारा प्यार। अल्लाह हाफ़िज़।